गाड़ी है टोयोटा की इनोवा और गाड़ी जो है तो स्टार्ट नहीं हो रही है। कस्टमर ने जो है तो टो करके लाया है तकरीबन 100-150 किलोमीटर दूर से। ये देखिए गाड़ी के अंदर सिर्फ राउंड ले रही है। तो हमने इसे सबसे पहले जो है तो चेक किया इसका डीजल फिल्टर, और डीजल फिल्टर जो है तो इसका इतना भरा हुआ है, देखिए पूरा ब्लैक हो गया है। कभी इसको चेंज किया है कि नहीं कस्टमर को पता ही नहीं। सर्विसिंग के वक्त जो है तो इसको चेंज करना पड़ता है। और ये जो है तो हम इसको नया इसके अंदर इंस्टॉल कर देंगे। ये नया लाया हुआ है हमने। ये डालने के बाद भी जो है तो गाड़ी को स्टार्ट नहीं हुई गाड़ी। उसके बाद हमने हाई प्रेशर पंप का जो डीवीआर आता है उस टी को जो है तो खोल लेना है अच्छी तरीके से, और उसके बाद में ओरिंग निकाल कर पेट्रोल में भिगा देना है एक 10-15 मिनट के लिए। उसके बाद में जो है तो इसको लगाकर फिट कर देंगे हम। और एयर वगैरह जो है तो हमने निकाल लिया है, अच्छे से एयर निकाल लेना है। उसके बाद जो है तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएंगी और प्रॉब्लम जो है तो हमारा सॉल्व हो जाएगा स्टार्टिंग का। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।